फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं रिव्यू लेकर आया हूँ 12 इंच सबवूफर जो कि मैग्नेट कंपनी का है। ये 300 वाट आरएमएस है। इसकी पावर यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैग्नेट का M1200MZ मॉडल नंबर है। 4800 वाट 12 इंच में मैग्नेट का यहाँ ब्रांडिंग है। यहाँ पे इसकी फ़ोटो दी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरे साइड सेम वही ब्रांडिंग और फ़ोटो है। और यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम पावर हैंडलिंग है 4800 वाट और पावर हैंडलिंग है WRMS 300 वाट। और यहाँ पे सेंसिटिविटी है 90 dB। फ्रीक्वेंसी रेट है इसका 35 हर्ट्ज से लेकर 200 हर्ट्ज तक। और ये 4 ओम का है। और यहाँ पे नन है, नन। और ये 12 इंच इसकी साइज है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। और यहाँ पे इसकी प्राइस नहीं दी गई है, देख सकते हैं आप। 12 इंच सबवूफर 4800 वाट पीक पावर है। और ये मैंने लोकल मार्केट से लिया है। ये मुझे लगभग 2500 की पड़ी है। आपकी तरफ ऊपर नीचे हो सकता है दाम। ये आप देख सकते हैं इसकी लुक काफ़ी अच्छी है। देखिए आप, काफ़ी हैवी भी है। मैं इसे निकालता हूँ, ये देखिए। और इसके साथ हमें कुछ नहीं मिला है। ये नीचे बस प्रोटेक्शन के लिए दिया गया था। हटा देते हैं इसको। और आइए अब हमारे सबवूफर पे आते हैं। ये देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रही है, देख सकते हैं आप। इसकी ड्यूअल मैग्नेट में है, काफ़ी हैवी है। यहाँ पे इसकी टर्मिनल है प्लस माइनस। देखिए आप, मैग्नेट 12 इंच। और ये 10 इंच में भी आता है, 8 इंच में भी आता है। ये हमारा 12 इंच का है। और यहाँ पे होल दिया है वेंटिलेशन, एयर पास होने के लिए, ताकि हमारा कॉइल हीट ना हो। ये देखिए ड्यूअल मैग्नेट में है। और यहाँ पे स्टिकर लगाया गया है लुक अच्छा लगने के लिए। काफ़ी हैवी वेट है इसका, देख सकते हैं आप। काफ़ी खूबसूरत लग रही है। देखिए अब मैं आपको इसकी स्पाइडर दिखाता हूँ। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की स्पाइडर है। ये देखिए मूवमेंट भी काफ़ी अच्छी हो रही है, स्मूथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉइल भी हमें दिख रहा है। और यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए दिया गया है जाली जैसा। देखिए चारों तरफ है। कॉइल भी दिख रही है, काफ़ी मोटी गेज की है। ये देखिए काफ़ी हैवी है। मैं इसको आपको डायमेंशन नाप कर दिखाता हूँ, देख सकते हैं आप। इसकी मैग्नेट साइज है लगभग हमारा 5.2 इंच मैग्नेट साइज है, देख सकते हैं यहाँ पे 5.2 इंच आया है मैग्नेट साइज। और अगर सेंटीमीटर में देखें तो लगभग 14 सेंटीमीटर। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी ड्यूअल मैग्नेट की लंबाई है लगभग 1.5 इंच, लगभग क्या पूरी 1.5 इंच है। और ये हमारा फ्रंट साइज मैं आपको दिखा देता हूँ इंची की मदद से नाप कर। देखिए ये 12 इंच अप्रोक्स, देखिए 12 इंच आ गए। अब इसकी साउंड टेस्ट भी करेंगे हम। ये देखिए इसे मैं टावर स्पीकर में मैंने लगाया है। यहाँ पे INK 201 आप इसकी देख सकते हैं वीडियो। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, इसी पे मैं टेस्ट करूँगा इसे। तो आइए साउंड टेस्ट करते हैं। हेडफोन का यूज़ ज़रूर करें, अच्छी क्वालिटी मिलेगी साउंड की।
kids scream in their cradles, profanities. I speak on the eyes covered in cause all the ones who never cause I'm watching. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.